All of her students, Baba. Yeah, his everything is perfect. Both mistake che. Badu tamaru mare. 31st floor se gir chuka hai budget. Hi guys, what's up? Welcome back to my channel. Welcome back to another episode of Hustle with Sara, where you and I we hustle together. आज मंडे सुबह को हसल एकदम पॉज पे रख के हम जा रहे हैं शादी अटेंड करने के लिए. My creative friend Fiza is getting married. You all have I think only seen her in the Navratri behind the scenes and the purple outfit वाला. अगर आप लोग place नहीं कर पा रहे हो who is Fiza exactly? She's very very good makeup artist and she's mostly on Instagram. So if you're only a YouTube audience, आप लोग को नहीं पता होगा. But she did the purple Navratri day with me, so you'll be able to recognize. Nice her from those videos. I'm सबसे पहले picking Shiv Shakti on the way to the venue because Shivi and I are common friends, so we'll be going together. काफी दूर है venue, तो हम लोग मस्त हमारा road trip enjoy करेंगे. I'm wearing this beautiful outfit. घर से मैंने आपके लिए video ले रखा है. It's this very stunning pink fairy core lehenga by Emiras and it's so beautiful. I love it. अभी के लिए मैंने ये जो neck का portion है वो हटा दिया है. It's like a detachable thing. So when I reach the close to the venue, I'll wear it because खाली फुकट ऐसा चोक करके जरूरत नहीं है पहनने की. And I'm wearing the sunglasses that Aditi gifted me for my birthday and the earrings that Shalu gifted me for my birthday. All my birthday gifts are being put to good use. And the lipstick I'm wearing is Tom Ford's Devoted. I got it from Singapore. What a color. Beautiful. Eyes pe I've done like a very subtle, smoky, soft girl makeup. I've done a get ready with me shots, so wahan pe aap log ko sab dekhne mil jayega. Okay, I've reached Shivi's building. I need to call her. A few moments later. Look who we have. Finally has been picked up. She's looking so pretty. Thank you. Mujhe bhi nose mein itni lagayi thi, gir gayi. Kab giri? Aapka aaj kuch bahut zyada malfunction nahi hua. Pen lana bhool gaye, naam likhna bhool gaye gift pe. Bas saadi na khole ab meri. ये गेट में ले लो. लाइटिंग गाइस, जहाँ लाइटिंग है बराबर. पहले देवश्री जमीन पे थे, अभी वो कुर्सी पे आ गए. The next day. जिंदगी भर का सब सोशलाइजेशन मैंने यही हफ्ते में कर लेना है गाइस. ट्यूसडे मैंने इतना झटपट काम निपटाया है बिकॉज़ मातोश्री वांट्स मी टू गो टू हर सन्स स्टोर ओपनिंग. शी इज सिटिंग वेरी स्टोइक. शी एक्चुअली इनवाइटेड मी आल्सो. दिस इज नॉट माय मदर डजंट हैव अनदर सन. इट्स बट हर स्टूडेंट हु शी लिटरली वुड इजीली रिप्लेस फॉर सबरीना एंड आई बिकॉज़ शी लव्स हर स्टूडेंट्स. शी लव्स ऑल हर स्टूडेंट्स. बट आर्यन हर स्टूडेंट हैज ओपनड अ न्यू स्टोर. आर्यन अभिषेक बोथ. यस बोथ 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 हर गांधी किड्स. ऑल ऑफ हर स्टूडेंट्स बाबा. मम्मी के सब स्टूडेंट्स में से एक स्टूडेंट आर्यन ने अपना स्टोर खोला है और वहाँ हम जा रहे हैं ओपनिंग के लिए. काम के बीच में ट्यूजडे को मम्मी उठा के मेरे को लेके जा रही है बिकॉज मैं नहीं लेके जा रही हूँ. इवन यू वर इनवाइटेड. सो यस आई एम, बट आई वुड हैव गॉन एट माय ओन कन्वीनियंस एट एनी टाइम. बट मैम हैज ट्यूशंस अगेन एट 6 o'clock. शी वांट्स मी टू लीव माय वर्क, माय शूट, माय एडिट एंड शी वांट्स मी टू कम एट हर टाइम. इन लाइफ आई हैव नेवर आस्क्ड यू फॉर एनी टाइम. ओके, एनी सोशल इवेंट्स आई टेक यू. व्हाट आई वेडिंग्स एंड ऑल दैट आई गो माय self. Okay, I never cut you along, only that engagement. You've taken me to a lot of functions where I've not want to come. Let me not list everything. Aaj raat ko I'm going with Tanvi's birthday. It's Tanvi Chubby Twirler's birthday, so main udhar bhi ja rahi hu. To aaj kafi mera social hafta chal raha hai guys. I am working. Achha, it is good. Yeah. I like to go out but not in the you middle of the week. Yourself like this. It's not de-stress, it's stressful kyunki kaam adhura chhod ke nahi ja sakte. Anyways,
congratulations. Am I going to be in the vlog? Yes, yes. Is Dick famous now? Yes. Is that famous now? It was such a cool location. Yeah, so my door is opposite. That's the mindset we share. Yes. After 5 years. Please, my mother. Yes. How long it took you for setting this up? 31 days. That's good, yeah. Very fast you are. Yeah, his everything's My mother has been behind me. We have to go today. Yeah, so she called Adit. I said, Adit, put her FaceTime out. And I got her coming in the evening. All the beverages are 50% low in calories. We use mock food in our beverages. So don't worry about sugar or anything. Yeah, I at first told Aryan, I want low sugar, no sugar. All of them are okay. I like the menu quieter. A few hours later. मैं बहुत ही ज्यादा थक गई हूँ. मैं घर पे आते के साथ आई सैट टू एडिट माय व्लॉग. मेरे व्लॉग में थोड़े से चेंजेस बचे हुए थे. सैट टू डू दैट एंड नाउ आई एम हेडेड फॉर तन्वीज़ बर्थडे. आई एम वेरी टायर्ड. इट्स ऑलमोस्ट लाइक 10 o'clock, लाइक 10 minutes to 10, बट आई रियली रियली वांट टू गो जस्ट टू से हैप्पी बर्थडे टू हर, टू मीट हर बिफोर हर बर्थडे गेट्स ओवर. 8 o'clock ऑनवर्ड्स पार्टी थी, तो 10 बजे आई डोंट थिंक इट्स बैड. इट्स क्लोज बाय ओनली फॉर मी, सो लेट्स गो. A new place, a new home, for a while, let me feel alive. Nothing to hold me back, take my time, just enjoy the ride. I know now, passing by, life is good, best I've ever felt. The next morning. Later that same evening. जो curtains आ रहे हैं, हाँ, curtain panel है, हाँ, एक पैनलिंग इतना महंगा क्यों प्रकाशन के लिए? आप कुछ तो डिस्काउंट दो पैनलिंग पे, क्योंकि मैं तो पैनलिंग का कॉस्ट देख के बहुत शौक में हूँ. 300 rupees लेबर है आज की डेट में. उसमें मटेरियल गया, जिप्सन गया, बचता है क्या उसमें? कुछ नहीं बचता है. पर लकड़ा इतना महंगा, 300 rupees के में लगा सर. तुम्हारा घर में जयरे काम दे रही हूँ यार, 400 rupees पैनलिंग भाव तो यार, लेबर 150 rupees. આજે 250-300 rupees લેબર થઈ ગયું છે પેનેલિંગ નું. પ્લસ એમાં તમે જીપ્સન એડ કરો. ઈ ટાઈમ પર પ્લાય નો ભાવ હતો 60 rupees. પણ આ રેટ તો 600 જ રખજો તમે, કારણ અમે પેલા પેલા પેલામાં બી તમને બાર્ગેન. નો નો, 600, બીકોઝ લાસ્ટ ટાઈમ ઓલસો વી ડિડન્ટ બાર્ગેન વોટ હી ગેવ વિથ ટિકિટ. 600 rupees મે ભી મેં 550 કરાને વાલા થા, બટ નહીં મારવાનું સવાલ નથી. આપણે તમને ખબર છે મારું હિસાબ કિતાબ કેવો છે. મેં તમને બાર્ગેન કરું છું આટલું બધું. 10% તો કમાવાતો છે. નહીં નહીં બરાબર, તમારી છોકરી મારી છોકરી છે. આમાં 600 ઘર બનાને મેં મજા આને વાલા થા, મેરે કો પૈસા દેને મેં બિલકુલ મજા નહીં આ રહા. સબ મેરી જેબ સે જા રહા હૈ મેરે કો. ઠીક હે, અભી પેનેલિંગ સોફા બેક સાઇડ વોલ પેનેલિંગ, સોફા કે પીછે વાલા પૂરા વોલ. યે કોન સા હૈ સોફા કે પીછે? હા, વો આરસીસી દીવાર થી તો ઇલેક્ટ્રિક કે લગી હૈ, તો વો તો યે વાલી વોલ હો ગઈ ના. નહીં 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 સર, વેર એવર હી ઇઝ ડન ઇઝ કરેક્ટ. ધીસ ઇઝ એસી, ધીસ ઇઝ પેનેલિંગ બિહાઇન્ડ ધ સોફા, બીકોઝ ઉધર વો પૂરા આરસીસી થા, તો વો ખોદ કે વાયર ડાલા હૈ, તો વો તો કિયા હી હૈ ઉન્હોને. ધીસ ઇઝ 80 square feet, ઇતના બડા હૈ, ઇતના બડા હૈ, પૂરા હાઇટ હૈ 102/94. કિતના સ્ક્વેર ફીટ હો ગયા? 66.58. અભી
એમટી બોક્સ 66 સર એ તો પછી મારે રાઉન્ડ ફિગર જ કરાય ને 79 નુકસાન થોડું કરું પણ રાઉન્ડ ફિગર નથી 79 રાઉન્ડ ફિગર હોતા હૈ નહીં યે તો ઇસકા હૈ અનુસાર યે સોફા પેનલિંગ છે સોફા પર એક સેકન્ડ ઉપર રહી છે 66 કા રાઉન્ડ ફિગર 70 હોતા હૈ ના 79 ક્યા હોતા હૈ પેનલિંગ બરાબર છે આનું થોડું મિસ્ટેક છે બરાબર બહુત મિસ્ટેક છે બધું તમારું મારે ના ના મેં લખેલું છે બરાબર તો મેજરમેન્ટ લાઈક ના ના મેં આમાં લખી નહીં લાવ્યું છે એટલે તમે જે કહો છો એ જ માનીએ છીએ અમે લોકો તો પછી એ એસી ભી એક વાર ચેક કરો ના દેખો 70 બહુ જ્યાદા નહીં લગ રહા આપકો કોઈ જ્યાદા નહીં બતાતા હું મેરો 70 ફીટ કિતના હોતા હૈ મેકિંગ એન્ડ ફિક્સિંગ ઇલેક્ટ્રિક ડીબી બોક્સ ધીસ ઇઝ 22 કન્ફર્મ सारा 100% ओके एमडी बॉक्स एमडी बॉक्स को अपने को वहाँ पे पैनलिंग करना मालूम है मालूम है ये 40 है आप ये सब इसमें से मेरे को क्रॉस चेक करके दिखाओ खाली मेजरमेंट डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड ये देखो 40.5 है मैं कितना लगे रहा हूँ डिस्ट्रीब्यूशन ठीक है और इधर एक कबर्ड भी बन रहा है कबर्ड भी बन स्टोरेज है वो उसमें एड की हो नहीं वो अभी डिजाइन नहीं दिया मुझे तो वो एड नहीं किया ये 46 है कार्पेंटरी तो बहुत महंगा है मतलब मेकिंग एंड फिक्सिंग टैप शटर इन एमडीएफ शीट फिनिश लॉफ्ट हो गया ये अपना दो शटर है इसमें उसमें क्या क्या है लॉफ्ट है दो शटर है प्लस एक पार्टीशन है फिर अंदर की तरफ प्लाई ओ, अपना पानी का वाटर लाइन जो गया है तुम्हारा रूम का उसको कवर किया है इस तरफ एसी का पाइप को कवर किया है जो हॉल में से आता ठीक है वो सब मिला के उसका डायरेक्टली वो पकड़ा भी नहीं है खाली जो स्क्वायर फीट है वही डाला है ठीक है रेट बता दीजिए एमडीएफ मुंगू है 80 रेट उतार नहीं कुछ पैसा बे प्लाई लगे ना ઉપર પણ ટોપ પર પ્લાય લાગે નીચે પણ પ્લાય લાગે એટલે વાહ ભાઈ વાહ વધારે પછી લોફ્ટ એ લોફ્ટ સ્ટોરેજ આપણા પાવડર બાથરૂમ કે લીએ લોફ્ટ બનાના તો બન ભી ગયા फ्रेम फिट हो गया ठीक है तो उधर भी मैं सामान रख पाऊंगी हाँ स्टोरेज करेगी ना उधर भी और उसमें एक मेगा बाथरूम के लॉफ्ट में भी स्टोरेज होने वाला है हाँ दोनों बाथरूम पैसेज में भी स्टोरेज होने पैसेज में हो गया बाथरूम में भी हो गया हाँ, अभी वो बाथरूम में है तो फिर वो कैबिनेट एक बार रिकन्सिडर करते हैं कैंसिल कर दो ना कबर्ड जो बना क्यों जरूर उधर आपने जिप्सम क्लीन किया है ना एकदम वो अभी किया नहीं है क्योंकि मैं इसकी वजह से अटका हूँ क्योंकि उसमें भी स्क्वायर फीट कम होगा क्यों बिकॉज ये अपना जो कैबिनेट आएगा ना उतना वो लेस हो जाएगा अच्छा हाँ अगर कैबिनेट नहीं आएगा तो जिप्सम का खर्चा बढ़ेगा जिप्सम का खर्चा बढ़ेगा प्लाई का खर्चा बढ़ेगा पैनलिंग करना ही पड़ेगा पैनलिंग करना पड़ेगा पैक करना पड़ेगा दोनों एसी का पाइप उधर से गया पैक आपको करना पड़ेगा बट कबर्ड में ऑप्शनल में रख सकते दोनों एसी का उधर से थोड़ी गया है एक एसी का तो किचन में ही गया ना एक तो आउटलेट बिकॉज इतना पतले कबर्ड में वैसे भी लोग क्या कोई मत बना फुकट में क्या जरूरत है उधर बाथरूम के पहले बोल रही है ना तो क्या करनी है उधर क्योंकि अभी अगर लकड़ा इतना महंगा है तो कैंसिल कर दो वो मैं कल साइट विजिट कर रही हूँ सुबह मैं देखती हूँ कैसा तू कितने बजे जा रही है उस टाइम आप आ रहे हो 12:30 बजे आ जाऊंगा इसमें मैंने वो कंसीडर नहीं किया है ठीक है ये अपना क्लियर हो गया वो जनरल अभी बेडरूम वन ये बेडरूम वन टीवी क्यों 72 उसमें फ्लूट और जिप्सन दोनों है फ्लूट आप वो चारकोल शीट आप देने वाले हो मैं देने वाला हूँ मैंने उसमें कंसीडर किया है बट मेरे को जो चाहिए वो बताइए मेरा बजट 900 रुपीज का है मेरे को ये चाहिए था वो आप अपने बजट में देख लो किधर से मिलता है बट मेरे को चाहिए ही है मुझे बता दो चारकोल पैनल गोल्ड फ्लेक्स ऐसा था ये मिल जाएगा ना सेम मिल जाएगा बजट में मेरे बजट में मिल जाएगा ये ठीक है ये क्लियर हो गया अपना ये टीवी ये मेरे को बहुत महंगा लगा ये एक प्लेंक्स सारा मैंने 900 रुपीज पकड़ा है इससे भी महंगा आता है 1200-1300 उससे भी महंगा आता है 100 स्क्वायर फीट है दीवार 100 स्क्वायर फीट पूरा ना यहाँ से यहाँ तक वार्डरोब से लेके पूरा विंडो तक पूरी दीवार पे ये डालोगे नहीं आधा जिप्सन आधा फ्लूट है अपना टीवी आधा इसके ऊपर जा रहा है आधा जिप्सम के ऊपर जा रहा है तो ये पहले की कोटेशन में नहीं था नहीं आप वो तो गई नहीं थी दीवार आरसीसी है इसलिए ये सब पैनलिंग का लफड़ा है अभी और मेरे पास दो तीन चार क्वेश्चन है जो पूछना जिसमें बजट कम हो सकता है तो आप बोलो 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 देखो एक तो ड्रॉवर कितना ड्रॉवर है कौन सा ड्रॉवर टोटल ड्रॉवर कितना है वार्डरोब के अंदर वार्डरोब में मेरे को नहीं सारा एक ड्रॉवर में 5,500 का कॉस्ट जाता है 1,00,000 रुपए ड्रॉवर के पीछे जा रहा है ध्यान रखो तो कितने में पड़ रहे हैं अपने को दो वार्डरोब मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ सिर्फ दो ड्रॉवर एक वार्डरोब के अंदर और एक सेल्फ उसमें एक वार्डरोब के अंदर 12 ड्रॉवर एक्स्ट्रा जा रहा है कौन सा स्टूडियो वाला अभी आपका रिवाइज वार्डरोब का कोटेशन दिया नहीं है नहीं दिया मैं पहले डिस्कस करना चाहता कि ये ड्रॉवर बनाना है क्या नहीं बनाना इसमें 12 है उसमें 10 है बाजू वाले वार्डरोब में बट वार्डरोब्स आई कांट कॉम्प्रोमाइज ऑन बिकॉज माय क्लोथ्स आर एवरीथिंग पीआर दिस एवरीथिंग इज कमिंग 1200 रुपए का एक सोप કેટલા ઇંચ નું છે ડ્રોન 10 ને 12 ડિફરન્ટ મેજરમેન્ટ સબ અલગ 4 ઇંચ 9 ઇંચ
So you had given See, wardrobe, yeah, yeah, because wardrobe मेरे लिए बहुत important है. मेरा कपड़े का काम है, मेरे को रखना होता है. मेरा काम है बताना. Yes, ये जगह आपको बताना चाहिए था, क्योंकि देखो ये सिर्फ decorative चीज है. Bedroom में मैंने आपको पहले भी बोलती थी मेरे को bedroom सस्ता चाहिए था, ना shooting का काम होगा. सिर्फ मेरे को सोने का. मैं इसका फ्लूट का कॉस्टिंग निकाल देता हूँ. और भी उसको और कितना कम कर सकते हैं, सिर्फ आप मेरे को ये कॉस्ट में लेके आके दो. ये ही कॉस्ट लगना चाहिए आइडियली इसको. तो फ्लूट तो का ना, फ्लूट का कितना हो जाता मालूम है? फ्लूट का कॉस्टिंग आप फ्लूट का निकालोगे तो कितने में पड़ेगा मेरे को बताता हूँ. बिकॉज दिस इज प्योरली डेकोरेटिव. नो, दिस इज सो लाइक अ वेरी वेस्ट खर्चा दैट इज हैपनिंग. ये देखो 18,000 रुपए फ्लूट का जा रहा है. वो तो बेयरली कुछ है. 650 × 100 = 65. If we remove 75,000 minus 18,000, 57,000 हो जाएगा. 57 कर दो इसको. प्रकाश अंकल 50,000 તમે 600 લગાવો એની મોડાથી નીકળી ગયો. 625 તો એ પોલિટી નહીં ચાલતા. તમે નહીં કરો છો 300 રૂપિયા નો લેબર. 625 નહીં નહીં ચલો 625 મેં આપકા માન રખ્યો. આપ 625 કર દો સબ કુછ प्लीज. दीवारों के लिए इतना खर्चा नहीं. माइंड मनी सर, मैं आपको बोल रहा हूँ ना, वार्डरोब में जो भी आप कोटेशन दोगे, एक बार मेरे को कोटेशन दे दो उसकी डिजाइन में, प्लेस कर दे, देन आप काम शुरू करो. ये फ्लूट इसमें मैनेज कर देता हूँ. देखो अंजलि भी ना कोई भी काम डिजाइनर और लोग डिजाइन देते, उसके बाद वो मेरे को कोटेशन देती, फिर उसने अपना ऑर्डर प्लेस किया. आप काम कर देते हो फिर मेरे को खर्चा ला के दिखा रहे हो. आप उल्टा कर. मैं सोचा कि ये क्लियर हुआ रहेगा. मेरे घर मैंने कितने बनाए हो प्रकाश, पहला घर बना रही, मेरे को थोड़ा मालूम है पैनलिंग का क्या कॉस्ट है. ये हो गया क्लियर. फिर ये एसी पैनलिंग जो उसमें मैंने डाला था वो उसमें निकल जाएगा. इसको तो मैं अभी कंसिडर ही नहीं कर रही हूँ. ये तो एक्चुअली बकवास ही हो गया पूरा कोटेशन. ठीक है, ये हो गया. ये अपना एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा नहीं, दिस इज द रनिंग कोड. दिस इज नॉट आम बताओ आमा कहीं नहीं आई. खाली पैनलिंग ने लॉक. दिस इज देयर. How it will be there? Because later on he will say, first he quoted me 81 as per he said, two shelves and two drawers. Now he is saying there are more drawers. So this is going to go up. 81 का वार्डरोब था पहले, अभी वार्डरोब का कॉस्ट इंक्रीज होने वाला है. किचन इज गॉन, दिस इज रिवाइज्ड, वार्डरोब इज गोइंग टू रिवाइज व्हेन द वार्डरोब बेडरूम टू. व्हाट आई एम ट्राइंग टू टेल, आई अंडरस्टूड. एंड बेडरूम टू स्टूडियो वाला रूम. हां, कर्टन स्ट्राइक, उसमें भी फुल लाइट कर्टन है. ठीक है, ये हो गया. एसी पैनलिंग ये फुल है, वहाँ से वॉल से यहाँ ये सब अभी 625 हो जाएगा. और वो फ्लूट माइनस हो जाएगा तो भी बहुत कॉस्ट में मेरे को डिफरेंस पड़ेगा. ये लॉफ्ट बाथरूम का, जिसमें अपना पूरा लॉफ्ट है. इतना लॉफ्ट है? 50 स्क्वायर फीट का लॉफ्ट है वो. बाथरूम बड़ा है. मोटू बाथरूम, मोटू बाथरूम, मोटू बड़ा बाथरूम है. और उसमें क्या है, नीचे में जिप्सम नहीं दे रहा, हाईलाइट दे रहा हूँ. लॉफ्ट टैंक लगावानी जरूर न थी, पानी 24 घंटे तो जगह न थी. जगह नहीं, जरूरत जरूरत नहीं. पानी लोगों 24 कलाक कैसे बिल्डिंग छाटो टावर से, कोई जरूरत नहीं. इट्स बीन एन एग्जॉस्टिंग वेडनेसडे. आई वोक अप विद सच अ बैड हेडेक बिकॉज कल रात को मैं बहुत लेट आई. लाइक आई केम एट 3:30. आई हैड अ शूट इन द मॉर्निंग, वो मैंने कल के लिए पोस्टपोन कर दिया बिकॉज मुझसे उठा ही नहीं जा रहा था. कैसे तैसे आई गॉट टू वर्क एट इम्पल्स बिकॉज इम्पल्स में नया लॉन्च है, तो ऑफकोर्स आई हैव टू बी प्रेजेंट. वी आर गोइंग फॉर अ शूट, वी आर गोइंग ऑफ साइट फॉर अ शूट, सो वी एक्चुअली गोइंग टू अ न्यू लोकेशन टू शूट. ये वाला शूट हमारा काफी हैवी इन्वेस्टमेंट. मुझे अगर जितना कॉन्फिडेंस होता है ना प्रोडक्ट में, उतना ज्यादा मुझे इन्वेस्टमेंट करने मजा आता है. सो आई एम रियली एक्साइटेड फॉर द लॉन्च. आई नो यू आर गोना लव दिस फ्लेवर. आई नो इट्स गोना लाइक इंशाल्लाह इट विल सेल आउट. लाइक आई एम वेरी वेरी कॉन्फिडेंट विद दिस फ्लेवर, व्हिच इज व्हाई आई एम लाइक चलो अच्छे से शूट करते. तो हम दो दिन के लिए ऑफ साइड जा रहे हैं उसके लिए. राइट नाउ वी वर जस्ट हैविंग द कोटेशन कॉन्वर्सेशन फॉर द हाउस एंड ओह माय गॉड यू गाइस, लकड़ा इज सो एक्सपेंसिव. आई कैन नॉट विद हाउ एक्सपेंसिव दिस हाउस इज गोइंग टू बिकम. लाइक मुझे इतना स्ट्रेस हो रहा है ना, एक एक कोटेशन जैसे जैसे आता है आई एम गेटिंग वेरी वेरी स्ट्रेस बिकॉज आई एम रियली फाइनेंशियली बर्न्ड राइट नाउ. मैं इतनी क्लोज चल रही हूँ ना, आई हैव नेवर एवर विटनेस्ड और एक्सपीरियंस समथिंग लाइक दिस के इतने खर्चे एक साथ हो रहे हैं. बिकॉज डाउन पेमेंट में घर के मैंने मेरी पूरी सेविंग्स एग्जॉस्ट कर दी थी. मुझे अभी एक भी रुपया नहीं है फ्रॉम माई सेविंग्स टू रिमूव. इट्स लाइक आई हैव टू अर्न एंड पे, अर्न एंड पे, अर्न एंड पे. इट्स एग्जॉस्टिंग मी सो मच. दिस इज दैट वेरी वेरी टफ पीरियड ऑफ टाइम के हाँ, जब घर बन रहा होता है तभी बहुत होता है. लाइक नाउ वी वर सिटिंग एंड रिवाइजिंग एवरीथिंग का कोटेशन और एक एक चीज. लाइक मुझे लोग पूछ रहे कि बजट कितना रखा है आपने, ये कितना रखा है. बजट इज आउट ऑफ द विंडो. वो 31st फ्लोर से गिर चुका है बजट एट दिस पॉइंट. देर इज नो बजट बिकॉज आई थॉट कि ठीक है इट्स अ वेरी गुड कंडीशन हाउस, कितना ही पैसा लगेगा. बट नो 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 नो, एवरीथिंग इज सो एक्सपेंसिव. ग्लास, लकड़ा, लेबर हैज टू इंक्रीज ओनली, बट कॉस्ट ऑफ रॉ मटेरियल इज ऑल्सो वेरी एक्सपेंसिव. एवरीथिंग इज एक्सपेंसिव. आई एम जस्ट वेरी
वेरी वेरी स्ट्रेस्ड एट दिस पॉइंट. तो मैं जिम जा रही हूँ. आई विल गो टू द जिम, आई विल फील बेटर. आई डोंट इवन हैव टाइम टू रिमूव माय मेकअप, बट आई विल जस्ट लाइक चेंज एंड लेट्स जस्ट गो टू द जिम एंड गेट सम गुड हार्मोन्स इन. A few hours later. I got a good workout in, but I'm now standing at 1 o'clock in the night at my door waiting for my Swiggy wale bhaiya to come. Balance. वर्कआउट कर लिया, उसके बाद रात को मीठा खाओ. आई हैव ऑर्डर्ड फ्रॉम अ हेल्दी प्लेस जो मेरे ट्रेनर ने अप्रूव कराया. माय न्यूट्रिशनिस्ट टोल्ड मी अबाउट दिस प्लेस एंड ही वाज लाइक आई नो आज आपका मूड खराब है सो आप खुश रहो, इधर से मंगाओ. तो मेरा मन किया तो मैंने मंगा लिया, एक ब्राउनी मंगाया. माय स्विगी वाले भैया विल कम एनी मोमेंट बिफोर माय फादर गेट, यू नो माय स्विगी वाले भैया रिंग्स द बेल. सो आई विल ओपन द डोर एंड स्टैंड एंड वेट फॉर हिम टू कम. थैंक यू. स्विगी ने जोमेटो पर टिप डाले. इतना महंगा नहीं था ये ब्राउनी जितना लिखा है. मे बी इट्स ऑर्डर नंबर. दिस इज व्हाट आई ऑर्डर्ड. आई एक्चुअली ऑर्डर्ड अ ब्राउनी, कुछ ज्यादा ही चॉकलेट सॉस डाला है इस पे इन लोगों ने. बट इट डजंट लुक एज अपीलिंग. इट्स टेस्टी, चॉकलेट का तो टेस्ट है. एंड मे बी 2-3 स्पून ओनली. आई हैव नॉट अ लॉट. हेल्दी खाना नीड नॉट ऑलवेज बी बोरिंग. इट्स द कीटो ब्राउनी फ्रॉम प्रोटीन शेफ कैफे. मैं इसे स्क्रीनशॉट डालूंगी. यू कैन ऑर्डर फ्रॉम योर इफ इट डिलीवर्स टू योर हाउस. ये कम्प्लीटली शुगर फ्री है एंड कीटो ग्लूटेन फ्री. Everything like healthy. Several days later. That's all for the vlog, you guys. I really hope you all enjoyed. It's been quite the week and there's so much happening that I cannot process everything at once. I really hope you all are able to keep up with everything that is happening. I tried to show the entire budgeting for the house aur kaise discussions hote hain. Ekdam raw and real with you all. Main har ek cheez aap logo ke sath ekdam raw and real share karti hu. Things like this don't really work in your head ki ha maine 100 rupees ka budget rakha hai, 100 rupees ka hi bill aayega और 100 रुपए में ही काम होगा. यहाँ पे हर चीज हर रोज बदलती है एंड इट्स नॉट एज सिंपल एज गोइंग टू आईकिया एंड मेकिंग लाइक यू नो स्मॉल परचेजेस ऑफ 1000-2000 व्हेन वी यूज्ड टू मेक फॉर अ रेंटल हाउस. दिस इज नॉट लाइक दैट. वी आर नॉट जस्ट बाइंग डेकोर इन दिस केस. यहाँ पर हम पूरा का पूरा स्क्रैच से घर बना रहे हैं. इन कंपैरिजन टू दिस आउटफिट फ्रॉम स्क्रैच इज नथिंग. यू आर लिटरली बिल्डिंग एवरी वॉल, हर एक ईट रख के एंड यू नो एवरीथिंग फ्रॉम द फिनिश एंड ऑल. एंड आई एम रियली जस्ट ट्राइंग माई बेस्ट ओवर हियर टू मेक माई पिंटरेस्ट मूड बोर्ड कम टू लाइफ. मैं बहुत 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 कोशिश कर रही हूँ कि आई कैन रियली really just you know do everything that I have always dreamt of. And while I'm working really really hard to be able to pay every bill, I know it's getting off budget and it is stressful, but I know I can do it also. मुझे मेरे पे पूरा पूरा भरोसा है कि ईमानदारी से जो काम मैं कर रही हूँ, ईमानदारी से उसका हर एक चीज का फल मुझे मिलेगा. थैंक यू सो मच फॉर स्टिकिंग बाय. आई होप यू ऑल एंजॉय दिस ब्लॉग. इफ यू डिड, डोंट फॉरगेट अ बिग थम्स अप. 40 सब्सक्राइबर्स शॉर्ट गोज टू निक नैक 2104. थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग एंड सपोर्टिंग माय चैनल. इफ यू वांट टू बी पार्ट ऑफ नेक्स्ट ईयर सब्सक्राइब, यू नो व्हाट टू डू. हिट सब्सक्राइब बटन, बेल आइकन राइट नेक्स्ट टू इट, एंड आल्सो लीव अ कमेंट डाउन बिलो सेइंग हैशटैग सारा स्क्वाड एंड सपोर्ट माय नेक्स्ट वीडियो सारा स्क्वाड. आई विल सी यू गाइस इन अनदर वीडियो. बाय गाइस, लव यू. Thank you.